गाइस, Free आज Fire हमारा Welcome चैलेंज है to the carnival. Let's rock the एक sky together. एक गन से एक बंदा मारना। आज मैं एक गन से एक ही बंदा मार सकता हूँ। तो अभी मेरे पास है मिनी यूजी। पहले इससे बंदा मारूंगा, उसकी पेटी में जो मिलेगा उससे फिर दूसरा बंदा मारूंगा। चलो देखता हूँ मैं ये चैलेंज पूरा कर पाता हूँ कि नहीं। तो बने रहिए मेरे साथ। ये मैं नाइट मास्क पर कर चुका हूँ। चलो चलते हैं। मेरे को अभी एक भी गन नहीं उठाने, लूट में कर नहीं सकता। चलो देखो भाई, बोरा बंदा। चलो भाई चलो, तेरा मार दिया ये गन। इससे मेरे को मिली ये गन, ये M590 ये गन मिली है। इससे एक मारना है, फिर देखते कौन सी गन मिलती है। तेरा मर जा, मरता क्यों नहीं? मर जा भाई, तुम कर पा रहा है भाई, मर जा। तुम चुरा लिया प्लीज। अब तेरे को दिखाता हूँ। double takedown. इससे देखते ट्रोगन मिली है भाई, इसको तोड़ दो। ट्रोगन ले लो। चलो ये गन उठा ली। गन छोड़ो छोड़ दी। चलो देखते हैं ट्रोगन में क्या लगता है। ये बंदा मार बड़ी बेकार गन है यार। Triple takedown. इसकी पेटी में क्या मिला? शॉट गन, छोटी वाली। अब इसी से बंदा मारना पड़ेगा। चलो देखते हैं मार पाते कि नहीं। कोई बढ़िया ही गन रखने था भाई। देखते हैं, चलो फैक्ट्री तरफ चलते हैं। उधर से शायद वो बंदा आ रहा है, फैक्ट्री साइड से। रुको ग्लू गन डाल भाई, ग्लू डाल। Carnival is officially on. चलो भाई देखते हैं भाई, कौन मार रहा है पीछे से कौन मार रहा है? गया थोड़ा बचाऊं। हाथ कांप गए मेरे तो भाई। आ गया। यही मार रहा था मेरे को। चलो मार देता। यहाँ से क्या मिलता है वो? शॉर्ट गन। अरे शॉर्ट गन क्यों मिल रही है? कोई नॉलेज गन नहीं है क्या? नॉलेज गन रखो यार। चलो इससे क्या मिली मेरे को? वुड पैकर चला ये भाई, दाना वैसा पड़ गया भाई, पड़ गया। चलो भाई इससे क्या मिला मेरे को? एक के ये तो मेरे चलाने नहीं आती। कौन है? मार के भाई, बच्ची है भाई। तो थोड़ा बचा भाई, मारते चला जाएगा। अभी तो भाई मैं बरमूडा खेल रहा हूँ। और इस वीडियो पे मेरे व्यू 1 के व्यू हो गए और 50 लाख हो गए, तब मैं इसको VR चैलेंज करूँगा। VR रैंकेड। सपोर्ट मी गाइस।
देखते हैं ये कौन सी गन मिली मेरे को। पता नहीं, मैं नहीं देख पाया। नहीं देखता हूँ, देख रहा हूँ गाइस कौन सी गन है मेरे पास। मार दे भाई इससे। दूर चला गया बंदा। Down spree. देखते हैं भाई इससे ही M40 नहीं M40 नहीं चलाएंगे, SKS चलाएंगे। M40 छोड़ दो, SKS चलाएंगे। नहीं कुछ नहीं हो रहा। गन छोड़ दो भाई, गन उठ गई। चलो गाड़ी देखते बंदे भी पैसा आए हुए। देखते हैं ये शॉटिंग लग जा भाई। मेरा जोन और काट रहा है। Takedown spree. गाड़ी किस को भाई की बढ़िया धीमी निकाली है। इस सिर पे शॉट गन मिल रही है। स्कार चलाएंगे इसका, छोड़ दो और सब। SKS छोड़ दो। लो भाई ड्रॉप नहीं चला नहीं Takedown spree. जीवन बहुत भयंकर काटता हुआ। ये क्या मिल गया? विंचेस्टर। ये कौन सी है भाई? 9 बंदे बनाए हुए। ये हटा दो। देखते हैं इससे मेरे होता है क्या। लास्ट के 7 बंदे भैया हो जाएगा तो नहीं सस्पेंशन। और एक भी बंदा अच्छा रह गए भाई, 5 रह गए भाई। तो भाई एक नॉइस को अवॉइड करना भाई। कुछ लोग हैं जो मेरे को कह रहे हैं कि तेरे को नहीं बनाने देंगे वीडियो। चार रह गए, 3 रह गए, एक अकेला होता है एक बंदा। ये भैया हो गई भाई।